अली रज़ा, अली रज़ा, आपका नेम कहाँ लिखा है? ओह वाओ, अली रज़ा को ये भी पता है, ये अली रज़ा का नेम है। बैठना है इसके ऊपर, झूला दूँ आपको? झूला दूँ? लेना है? बाइक के ऊपर बैठना है? बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। ऐसे गिर जाना, रुको। बैठो, मैं बिठाऊं? एन को आवाज दो, मुझे बिठा दो। एन गरम है? इधर आ जाओ, फिर हाई हो जानी, इधर आ जाओ। आ जाओ। अलीजा जाओ, टेडी बेयर लेकर आओ। टेडी बेयर कहाँ है? लेकर आऊँ मैं लेकर आऊँ? इसे झूला दे दो, ये लो, ऊपर बिठा दो इसे। वो गिर जाएगा ऐसे, आराम से थोड़ा सा आगे कर लो इसे, बस छोड़ दो, अब गिर जाएगा। नो, क्यों नो? खुद बैठ जाओ। क्या? ओए नीचे बैठ के आराम से आओ। मैं पकड़ूं? चलो जी, झूला ले लिया लीजा ने। इधर देखो, मेरी तरफ देखो। 1 2 1 2